हेलो फ्रेंड्स, वेलकम टू माय चैनल। मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन को जरूर दबाएं। सभी लेटेस्ट पाने के लिए जुड़े हमारे साथ। और एक बहुत ही बड़ी ब्रेकिंग न्यूज़ आ रही है, एक बहुत बड़ी खबर आ रही है, जी हाँ, जिसका काफ़ी दिनों से इंतज़ार चल रहा था। फाइनली वो रिजल्ट या आप कहे वो घड़ी आ चुकी है। जी हाँ, एसएससी सीएचएसएल 2018 की टाइपिंग टेस्ट फाइनली जो है कि एसएससी ने डिक्लेयर कर दिया है। अब से कुछ ही देर पहले जो है कि आप देख सकते हैं 10 जून के डेट में यहाँ पर इसको ऑलरेडी जो है कि रिजल्ट डिक्लेयर कर दिया गया है। शॉर्ट लिस्टिंग फॉर कैंडिडेट्स टू अपीयर फॉर डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन, यानी टाइपिंग टेस्ट का रिजल्ट जारी कर दिया गया है। और अब जो है आगे की प्रक्रिया यानी कि डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन की प्रक्रिया अब जो है कि होने की कगार पर, अब नेक्स्ट स्टेज में हम पहुंच रहे हैं। तो चलिए सबसे पहले हम देख लेते हैं कि कितना क्या कहाँ से क्या है नहीं है। तो ये आप देख लीजिए, यही पूरा आपका पूरा बना रिजल्ट का ये बनाया गया है। यहाँ आप देख सकते हैं, ये उसका पीडीएफ है, लिंक उसका डिस्क्रिप्शन में डाल दूंगा। आप देख सकते हैं कि डिक्लेरेशन ऑफ टाइपिंग टेस्ट फॉर शॉर्ट लिस्टिंग ऑफ द कैंडिडेट्स टू अपीयर फॉर डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन। ठीक है, आगे जो है कि इसमें जो लिखा गया है कि जो एग्ज़ाम का रिजल्ट जो आपको दिया गया था 25 फरवरी 2020 को, और एडिशनल रिजल्ट भी बाद में कुछ इन्होंने दिया था 27 अगस्त 2020 को। उसके आधार पर जो है कि शॉर्ट लिस्ट किया गया था टाइपिंग टेस्ट के लिए। और उसका जो है कि टाइपिंग टेस्ट का रिजल्ट यहाँ पर आपका डिक्लेयर हो चुका है। ठीक है, आगे देखिए, यहाँ पर जो है कमीशन हैज फिक्स द फॉलोइंग कट ऑफ ऑन द एरर मिस्टेक्स परसेंटेज अलाउड इन टाइपिंग टेस्ट डाटा एंट्री टेस्ट। ठीक है, ये इन्होंने एरर जो है कि कुछ मिस्टेक्स जो फिक्स किया गया है उसके परसेंटेज के आधार पर जो है कि यहाँ पर इसमें जो है कि आप देख सकते हैं। यहाँ पर देखिए जो है कि सीएजी में आपका यहाँ पर इसमें ऑलरेडी आपको दिखाया गया है। उसके बाद एक एक करके सभी ऑफिसेस में दिखाया गया। यहाँ देखिए मात्र 12 कैंडिडेट्स जो है कि अवेलेबल हैं इस ऑफिस के लिए। फिर जो है कि कैग का एक और है, उसमें आपका लगभग 220, ये आपका 1145 टोटल कैंडिडेट्स इसमें है। सीएनजी का जो एरर जो मिस्टेक्स जो परसेंटेज जो है कि इसमें कि कट ऑफ का इतना रखा गया है, और कैंडिडेट अवेलेबल टोटल 1145 है। उसी तरह से टाइपिंग टेस्ट एरर में अदर देन जितने भी होंगे उनका जो है कि रखा गया है। आपका टोटल कैंडिडेट इसमें जो क्वालिफाई किए हैं 17,718 टोटल, इंक्लूडिंग 7 कैंडिडेट्स हु अवेल्ड एग्जाम्पशन फ्रॉम टाइपिंग टेस्ट इसमें। ठीक है, स्टार मार्क इसमें लगाया गया है, इसी में है आपका जो बाकी जो कैटेगरी है उसमें। बाकी आगे देखिए लिखा गया है रिजल्ट इन द रिस्पेक्ट ऑफ 3 कैंडिडेट्स, इसमें रोल नंबर भी दिया गया है, उसका विथहेल्ड रखा गया है। विथहेल्ड अभी देखिए लगभग सभी एग्जाम्स में जो है कि विथहेल्ड जो है कि रखा ही जाता है। इसमें भी 3 कैंडिडेट्स का जो है कि विथहेल्ड रखा गया है। वेरियस कोर्ट ऑर्डर्स, अब हो सकता है कुछ इसमें उन्होंने केस वगैरह या कुछ अपील वगैरह किया होगा, तो हो सकता है उसके आधार पर इन 3 लोगों का जो है कि आपका जो है कि विथहेल्ड किया गया है। आगे देखिए क्या लिखा गया है, ऑल क्वालिफाइड कैंडिडेट्स आर रिक्वायर्ड टू अपीयर फॉर डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन। ठीक है, द शेड्यूल फॉर डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन विल बी अवेलेबल ऑन द रिस्पेक्टिव वेबसाइट ऑफ द रीजनल ऑफिसेस ऑफ द कमीशन शॉर्टली। मतलब जिस जिस रीजन से आपने फॉर्म फिलअप किया है उस रीजन पर जो है कि आपको डीवी के रिगार्डिंग जो है कि आपको सारा इन्फॉर्मेशन, उसका एडमिट कार्ड वगैरह वहाँ पर किया जाएगा। आपको करना क्या है, विजिट करते रहना है रेगुलरली फॉर फर्दर अपडेट्स। ठीक है, ये इनका अपना इसमें वर्जन है। उसके बाद जो है कि अबव सेड लिस्ट आर प्योरली प्रोविजनल सब्जेक्ट टू रिकमेंड कैंडिडेट्स फिलिंग ऑल द एलिजिबिलिटी कंडीशन प्रेस्क्राइब्ड पोस्ट ऑफ नोटिस, जो कि आपको है, मतलब कहा गया कि सभी क्राइटेरिया आपको जो है कि फुलफिल करना ही करना है। उसके बाद जो है कि 7 नंबर में है कि डिटेल्स ऑफ एरर परसेंटेज ऑफ द कैंडिडेट्स इन स्किल टेस्ट विल बी अपलोडेड ऑन कमीशन वेबसाइट ऑन 15/6। क्या एरर्स हुआ था आपका टाइपिंग में, जो परसेंटेज कितना कितना है स्किल टेस्ट में जो किया है आपने, उसका जो है कि 15/6 यानी 15 जून को कमीशन की वेबसाइट पर अपलोड किया जाएगा। और आप इसको जो है देख सकते हैं कब से कब तक ये अवेलेबल रहेगा, 15/6 से 30/6 तक, यानी 30 जून तक आप इसको देख सकते हैं।
कि आपका कहाँ क्या प्रॉब्लम था, क्या एरर हुआ, क्या मिस्टेक्स हुए, ये सारा चीज़ आप इसको देख सकते हैं। तो फाइनली अब जो है कि CHSL 2018 का जो है कि एक DV की आप बढ़ते हुए ये एक भर्ती प्रक्रिया जो है कि दिख रही है, जो काफ़ी ही सुकून देने वाली चीज़ है, क्योंकि काफ़ी दिनों से इसका वेट चल रहा था, काफ़ी अरसे से इसका वेट चल रहा था, और फाइनली लोगों का इंतज़ार अब ख़त्म हुआ और उनका रिजल्ट जो है कि आ चुका है। तो उन सभी कैंडिडेट्स को सबसे पहले मेरी तरफ से कॉन्ग्रेचुलेसन्स, शुभकामनाएं, जिनको अब DV के लिए कॉल किया जाएगा। और हम आशा करते हैं कि सभी लोग, जो भी लोग इस DV में होंगे, उनका रिजल्ट भी हो जाए। ठीक है, ऐसा हमारी उम्मीद है। जो भी हमारे लोग या जो भी हमें देख रहे हैं, उनसे मेरी यही गुजारिश रहेगी कि आप लोग भी जो भी डॉक्यूमेंट्स वगैरह जो भी चीज़ है, अभी से आप जो है कि सब कुछ जो है कि कैरी करें, सब कुछ जो है कि प्रॉपर रूप से रखें। और जल्द ही इससे रिलेटेड कुछ और वीडियोस, DV से रिलेटेड या जो भी इन्फॉर्मेशन है उससे रिलेटेड वीडियो हम आपको बनाएंगे। और धीरे धीरे अब CHSL पर भी हम पूरा फोकस करेंगे आने वाले समय में, जैसा कि हमने MTS के एग्ज़ाम में भी किया था। ठीक है, तो हम पूरी कोशिश है आप लोगों के साथ बने रहने के लिए, हर कन्फ्यूजन, हर आपका क्वेरी को दूर करने का हम पूरा प्रयास करेंगे। ठीक है, इस वीडियो में बस इतना ही। मिलते हैं फिर किसी और वीडियो में, तब तक के लिए थैंक्स फॉर वॉचिंग एंड बेस्ट ऑफ लक।